خوشت کنا ما شو کچن سیگمنٹ ات کا گئی نی اور ممر سی بنی لگی شامی کباب سینڈوچ اچھا نہیں اجے ہی بگو بچا ای باز ہوتا رہا نا چلاک سمجھی شامی کباب سینڈوچ واسطہ مارا رہا لوٹی اے مائشت کو چنے دال اور کیما جستی ما مکس کتا گا آئی تو کم ادرک لسن پیسٹ مان کتا پدا ما گرم مسالہ مان کتا حفظ منگو سن حفظ کند گئی صحیح ہے ایما بالکل میرینیٹ کتا گئی کتا گئی اس کے علاوہ واد بھی ہو واد بغیر بچ مورک نہ ہو رہتا دھنیا پودینہ ماس اور شنسی مرچ ایشا بالکل مکس کرنی پتا یہ کباب آنا پچے ظاہر بھی آئی واسطہ ہمارا ایک روٹی کباب پچ کے واسطہ ایک لازمی ایشر کا مو برزن چیز ایک جو ہے سیو کرتے نا تاکہ مپروچی کباب آئیے علاوہ شامی کباب سینڈوچ بنانے کے واسطہ ہمارا روٹی بریڈ بریڈ نہیں بریڈ چون آئیے تیار کرن گی آخری حفظہ شمارا گوشی من نہ گوشا اور نی میں اسٹارٹ کرنی ہوتی ریسیپی اور پدر واجہ نہیں کرا اچھا من انچو عجیب لگ رہی ہے یہ ایسے میں آپ لوگ میں یقین کریں میں کبھی کبھی آپ کو نا بلوچی بولتے بولتے اصل میں ہم جس زبان کے ہوتے تو دوسرا بندہ جب ہمارے سامنے ہوتے ہیں ہمیں ہی مینٹلی لگتا ہے کہ وہ ہماری زبان سمجھ سکتا ہے کیونکہ ہم اپنی زبان سمجھ رہے ہوتے ہیں تو آپ بالکل مجھے دیکھ کے نا ایسے غور سے دیکھ رہے ہوتے ہیں میں حیران ہو جاتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے میری بات آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہم بیہیو ایسے کر رہے ہیں کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے ہمیں آپ کو لگے کہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے پر ہمیں سمجھ نہیں آ رہی اچھا ابھی کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں آپ نے کہا میں کچھ کچھ الفاظ پکڑ لیتا ہوں وہ الفاظ ہی اردو کے ہوتے ہیں اصل میں وہ بلوچی کے ہوتے نہیں میں نے یہی کہا تھا ان کو ویسے ممی چالا کا ہو یہ جو 24 اکتوبر کو ورلڈ پولیو ڈے ہے تو اس میں سارے اداروں کی آپ تمام اداروں کی کیا کیا اقدامات ہیں کیا کریں گے اس دن جیسے روٹری اور روٹریکٹ ہماری آرگنائزیشن ہے انٹرنیشنل ہے تو پاکستان کے اندر ہم ہر سٹیز کے اندر پولیو واک پولیو زیادہ تر واکس وغیرہ ہی ہم آرگنائز کر رہے ہیں پر کراچی کے اندر ہم 24 کے صبح میں سائیکلنگ واک اور رننگ یہ تین چیزیں ہم آرگنائز کر رہے ہیں سائیکلنگ واک اور رننگ مطلب جو سائیکلنگ کرنا چاہ رہے ہیں ایک پولیو کا اویئرنیس کے اوپر اور اس میں پولیو کی شرٹ مطلب کوئی بھی کوئی بھی مطلب کہ اوپن فار آل ہے صبح 6 بجے جو ہے ہم دو تلوار کے پاس زیبس یونیورسٹی کی پارکنگ ہے وہاں سے ہماری واک رننگ اور سائیکلنگ اسٹارٹ ہوگی تو جو سائیکلنگ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آ سکتے ہیں جو واک کے لیے انٹرسٹیڈ ہیں وہ آ سکتے ہیں اس کے بعد جو ایک اویئرنیس ہم نے لوگوں میں پھیلانی ہے ایک لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ لوگ واک میں شرکت کریں تاکہ ایک اویئرنیس ہوتی ہے لوگ فیملیز آتی ہیں بچے آتے ہیں انجوائے کرتے ہیں اس واک کو اور کچھ لوگ پارٹس پر رننگ میں بھی کرتے ہیں سائیکلنگ کے لیے بھی کرتے ہیں تو اس طریقے سے یہ بھی ایک اویئرنیس پروگرام ہمارا ہے جو کہ الگ الگ شہروں کے اندر ہے اچھا اس میں آپ کا مین جو مین جو اس میں وہ ہے کہ وہ کیا ہے کہ بس لوگ ایک اویئرنیس مین جو ہے اویئرنیس ہے ایک جیسے صوبہ میں تو کراچی میں ہو رہی ہے پھر کہیں 10 بجے حیدرآباد میں بھی ہے نوابشاہ میں ہے سماروں میں ہے تھرپارکر میں ہے پھر اس طریقے سے سکھر کے اندر بھی ہے لاڑکانہ کے اندر بھی ہے خیرپور کے اندر بھی ہے تو ایسے جتنے بھی شہر ہیں جہاں اویئرنیس کی ضرورت ہے وہ جہاں جہاں ہمارے مطلب کہ روٹری روٹیٹ کے ہیں ممبرز ہیں لاہور ہے ملتان ہے اسلام آباد ہے تو ان جگہ سب جگہ پہ ہم 24 اکتوبر کو یہ پولیو واک ہم آرگنائز کر رہے ہیں اچھا جس طرح یہ تو بہت اچھی بات ہے ویسے ہاں میں تو چاہتی ہوں کہ پورے ملک کو ہر بیماری کے بارے میں اویئرنیس ہو لوگ سمجھیں اس چیز کو کہ بھائی یہ بیماری ہے آپ شک نہ کریں اگر ہم میں شک آپ شک کر بھی رہے ہیں تو کم از کم اس کی تصدیق تو کریں کہ آپ جو شک کریں جس بات پہ آپ اڑ گئے ہیں وہ بات سچی ہے نہیں ہے کتنی صداقت ہے اس میں کیا آپ صحیح کر رہے ہیں اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے جیسے کہ ابھی کرونا بہت بڑی بیماری ہے یہ کوئی چھوٹی بیماری ہے نہیں لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جب تک ہمیں نہیں ہوگی ہم یقین نہیں کریں گے ہم نے تو اپنے ارد گرد کرونا دیکھا ہی نہیں ہے ہم نے تو کہیں سے سنا ہی نہیں ہے یہ ملک کی سازش ہے یہ غیر ملک کی سازش ہے اتنے سوالات جب آپ کے دماغ میں آ جاتے ہیں تو جناب ان کے جواب بھی تو ڈھونڈیں آپ لوگ تو فیصلہ کر کے بیٹھ جاتے ہو بھائی نہیں کیونکہ ہم شک کر رہے ہیں کیونکہ یہ سوالات ہمارے دماغ میں آ چکے ہیں اب خود ہی آپ اپنے آپ کو جواب دے دیتے ہیں کہ نہیں مطلب خود ہی جواب یہ کوئی بیماری تھوڑی ہے یہ تو کوئی پلاننگ ہے کوئی سازش ہے ہمارے خلاف کیوں کرے گا کوئی ہمارے خلاف سازش یہ بھی تو سوچیں تو جتنے بھی آپ کو شک و شبہات ہوتے ہیں اپنی بات پر یا کسی کی بھی بات پر یا کسی بھی بیماری پر یا کسی بھی آرگنائزیشن پر یا ان لوگوں پر جو کام کر رہے ہیں تو پلیز اس کی تصدیق کریں
अपने आप की अपनी सहूलत के लिए, अपने बच्चों की सहूलत के लिए। जैसे कि अभी मैं कोरोना की बात करूं तो हमारे लोग बिल्कुल भी ख़ुद को सेफ़ नहीं करते। मुश्किल से मुल्क ने, मैं बहुत पुलिस वालों की, जो हमारे फोर्सेस हैं इनकी, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इनको बिल्कुल मार मार के घर में बिठा के रखा हुआ है। और जो वीडियो शेयर हुए वो तो मुझे बहुत बुरे लगे, मतलब मार पड़ रही है और वीडियो शेयर हुए, मुझे बहुत बुरे लगे, मैं सच बताऊँ, ये मुझे नहीं पसंद। पर ये भी एक बात है ना कि आवाम को जब एक टाइम कहा गया कि उस टाइम से आपने बाहर नहीं निकलना, लोग निकल रहे हैं बिला वजह के, भाई कहाँ जा रहे हो, वो चाय पीने जा रहे हैं, दोस्तों से मिलने जा रहे हैं, तो हाँ जी, कोई रीजन नहीं। अब जिस चीज से मना किया जा रहा है कि गैदरिंग आप लोगों ने नहीं करनी, नहीं करनी, अपनी फैमिली में ही रहें, तो फिर भी वो लोग उस चीज पे करेंगे, तो वो कुछ ना कुछ तो फिर रिएक्शन आएगा। और मैं इस रिएक्शन पे बहुत खुश हूँ। अगर ये रिएक्शन मेरे भाई के ऊपर भी होता ना, मैं खुश होती। मैं तो खुद अपने भाई की वीडियो फैलाती, भाई ये देखो मेरा भाई मार खा रहा है, बात नहीं मानी गवर्नमेंट की। अच्छा, मैं कोरोना के बारे में अगर बात करते हैं, आप लोग इस मामले में लोगों में कैसे अवेयरनेस फैलाते हैं? जो व्यू है, पॉइंट ऑफ व्यू में अभी तो ये इशू है ना, अभी तो पोलियो तो इशू एक है, लेकिन अभी जो सबसे बड़ा इशू है वो कोरोना है, जिसको लोग मान नहीं रहे, अगर मान रहे हैं तो यकीन नहीं कर रहे, आखिरकार इसको कैसे रोकें? एहतियात, एहतियात। लेकिन आप लोग कैसे लोगों को ये बात, क्योंकि आपका तो इदारा है या कोई भी इदारा, लोगों को कैसे इस बात को मतलब कन्विंस करते कि भाई घर में बैठो, एहतियात करो। कोरोना जो है मतलब ऐसा, मतलब मैदा का जो है बना हुआ है कि इस पर सिर्फ हम काम नहीं कर रहे, पूरी दुनिया काम कर रही है। बिल्कुल ठीक है ना, ये तो मतलब बहुत ही कॉमन, हर बच्चे को पता है। ठीक है आप नहीं मानते, लेकिन एहतियात करने में क्या मुजायका है? मतलब कोई गलत बात तो नहीं है ना एहतियात करने में, ना आपका लॉस हो रहा है। अगर आपके अंदर कोई ऐसा सिम्टम पाया जा रहा है कि जिससे आपको लगता है कि कोरोना है, तो आप दूसरों से अपने आप को दूर कर लें, इससे आप भी महफूज रहेंगे और दूसरे भी महफूज रहेंगे। तो यही चीज़ें हैं कि इंसान को बस खुद अपनी बात को समझना चाहिए कि वो किसी और का नुकसान तो नहीं कर रहा, किसी और का नुकसान तो नहीं कर रहा, क्योंकि आपकी वजह से आपके मोहल्लेदार, आपके पड़ोसी, आपके इर्द गिर्द के लोग, वैसे तो आप लोग पड़ोसियों के बारे में सोचते हो नहीं भैया, बीमारी जब आती है तो सेव भी नहीं करते पड़ोसियों को, फ़ायदा क्या फिर आपका पड़ोसी होने का? यानी कि हमारे इस्लाम में पड़ोसियों के हुकूक होते हैं, उनके उनकी सेफ्टी होती है। एक की वजह से जो चार लोग बीमार होते हैं, चार की वजह से जो 100 लोग बीमार होते हैं, उनके बचाव सिर्फ आपका एक एहतियात है जो आपको करना बहुत ज़रूरी है। तो जो लोग, जिन लोगों के अब तो खौफ बैठ गया है कोरोना का, ठीक है, दिल में कोरोना का नहीं बल्कि ये जो मैंने कहा ना नेगेटिव चीज़ें हैं, उनका खौफ बैठ गया है दिल में। अब खौफ तो है, इसको तो आप हर किसी के खौफ को ख़त्म नहीं कर सकते। ये घर में बैठ के ये लोग, अगर किसी को बुखार हो या किसी को ऐसे सिम्टम्स आए, वो लोग कैसे एहतियात करें? अगर वो डॉक्टर के पास जाना ही नहीं चाहते, तो जाना नहीं चाह रहे तो कम से कम उनके कोई ना कोई फ्रेंड में, कोई फैमिली या कोई डॉक्टर तो होते ही हैं हर फैमिली में या हर दोस्त में, घर में कोई डॉक्टर हो, आप उससे कंसर्न करें और उनसे आप बोल दें कि भाई आप किसी और को मत बताएं कि मुझे क्या मसला है या कोई बीमारी है, अगर कोई सिम्टम ऐसे शो हो रहे हैं तो आप अपने तक रखें। ताकि एक फ़ायदा इस तरीके से है ना कि आप अपने लिए तो कुछ कर रहे हैं, अगर आप दूसरों को नहीं बताएं कम से कम अपने लिए तो किसी से आप कंसर्न तो करें कम से कम। अब इस तरीके से मैंने काफ़ी ऐसे ही मैंने जानने वाले कुछ हैं, उनको प्रॉब्लम्स थी, उनको कोरोना के सिम्टम्स भी कुछ थे, अब थे, इन्होंने कोविड का टेस्ट नहीं करवाया, सिर्फ उन्होंने एक डॉक्टर से कंसर्न किया, मेरे सिम्टम्स ये हैं, मेरी हालत इस तरीके से है, मेरा सांस फूल रहा है, मैं काम करते हुए सांस फूल रहा है, तो डॉक्टर ने सिर्फ कहा कि भाई हमारी फैमिली में ये प्रॉब्लम थी, आप ये आप दवाइयाँ खाएँ और फ्रूट्स लें और रेस्ट करें, आपने चलना करना। हर डॉक्टर यही कह रहा है कि आप अपने घर में भी क्वारंटाइन कर सकते हैं, जैसे कि हॉस्पिटल में, जैसे मैंने कहा हमारे कुछ रिश्तेदार अगर हॉस्पिटल तक पहुंच भी गए, आखिर में जब उनका बेटा, मतलब उनके वाइट सेल बिल्कुल जिसमें ख़त्म हो चुके थे, पता नहीं कौन सा बुखार था, वो छोटे छोटे क्लिनिकों में वो जा के ना कि भाई बड़े हॉस्पिटल में नहीं जाऊँगी क्योंकि बच्चे को कुछ हो जाएगा, या उसको लेके जाएंगे गवर्नमेंट की तरफ से और उसको बस ख़त्म कर देंगे मेरे बच्चे को, मेरे बच्चे की खुदा ना खासा लाश ही मुझे मिलेगी, और ये सोच के उसने बच्चे को और ज़्यादा बीमार कर दिया। अब उसके साथ ये हुआ कि उसकी वाइट सेल ख़त्म हो गए, तो मजबूरन जब वो बेहोश हुआ, उसके चेहरे पे वो जो निशान पड़ जाते हैं बीमारी से भी होता है, तो वो फिर वो खौफ आया, फिर उसको हॉस्पिटल लेके गए, फिर हॉस्पिटल वालों ने, डॉक्टर ने बहुत अच्छा समझाया कि भाई ये कोरोना का टेस्ट बेशक होता है, ये एक सेफ्टी है, ये एक सेफ्टी है, क्योंकि अभी फिलहाल ये बीमारी है, एक SOP है, मतलब कि आप डॉक्टर्स को बताते यही कि अगर कोई भी ऑपरेशन है, कोई भी पेशेंट अगर चेक करना है तो वो पहले टेस्ट करते हैं। तो यही बात है कि डॉक्टर बहुत अच्छे समझाने वाले थे, कभी कभी डॉक्टर भी चूक जाते हैं इस बात पे,
तो जिस तरह सोशल मीडिया में ये सब चीज़ें आ रही हैं नेगेटिव चीज़ें, तो आप लोगों के सोशली इनको या लोगों को इन चीज़ों इन वीडियो के ख़िलाफ़ कोई वीडियो बनाने के लिए आपका कोई सोशली कोई पेज वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें आप लोग करते हैं? वैसे करना तो चाहिए किसी भी, हम करते हैं। हमारे जैसे रोटरी पाकिस्तान 3271 का पेज है, फिर रोट्रैक 327 पेज है, हम फेसबुक पे एक्टिव हैं, ट्विटर पे एक्टिव हैं, इंस्टाग्राम पे भी हैं। तो हमारे अलग अलग प्रोजेक्ट्स होते हैं हर मतलब के हर शहर के अंदर होते हैं। हम रोट्रैक्टर्स और रोटेरियन जितने भी हैं मतलब हर चीज़ के ऊपर अवेयरनेस हम लाजमी देते हैं। तो अवेयरनेस प्रोग्राम हमारे होते रहते हैं, पर अवेयरनेस हम लोगों को देते हैं, पर फिर भी अगर लोग अवेयरनेस नहीं लेते तो वो एक उनका ही है, पर हम अपनी कोशिश फिर भी जारी रखते हैं। अच्छा, अवेयरनेस लोग क्यों लेंगे? क्योंकि जिनके पेजेस से मैं लगातार प्रोग्राम को उर्दू में कर रही हूँ और मुझे नहीं पता ये सही, मैं क्योंकि एक ज़बान बोल सकती हूँ। एक बार ऐसा हुआ था कि कुछ उर्दू गेस्ट आए थे, मैं उर्दू बलोची में इतनी मिक्स हो गई थी कि मैं अल्फाज मिक्स बोलने लगी थी। तो ये भी होता है कि हमारे कुछ ऐसे पढ़े लिखे लोग हैं, बल्कि हमारे कुछ नहीं काफ़ी तकरीबन पढ़े लिखे लोग हैं जिनके पेजेस पे लोग यकीन करते हैं, जिनके सोशल पेजेस जो होते हैं सोशल मीडिया में जिन्होंने पेज बनाया होता है उन पे लोग यकीन करते हैं। असल में मसला सारा ये होता है कि उनकी तरफ से वीडियोस या ऐसे जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो शेयर हो रही होती हैं। अब कौन यकीन नहीं करेगा? अब किसी को अगर लोग मानते हैं कि ये स्कॉलर है, ये फलां है, ये फलां फील्ड से है, ये एक डॉक्टर है, अगर उसकी तरफ से कोई चीज़ शेयर हो रही है तो जाहिर बात है वो उसने गवाही दी थी कि मेरे सामने हुआ है। बहुत से डॉक्टर्स ने अपनी वीडियोज़ बनाई हैं हॉस्पिटल से, बाकायदा बैकग्राउंड में हॉस्पिटल है और लोग वीडियोस बना रहे हैं कि ये तो सब झूठ है। अब एक डॉक्टर खुद अपनी ज़बान से अपनी यूनिफॉर्म से, उसकी यूनिफॉर्म तो उसकी गवाही के वो डॉक्टर है पक्का, तो अगर वो खुद अपनी ज़बान से ही बोला कि ये झूठ है तो लोग कैसे यकीन करेंगे? तो इन पे कोई मतलब इन पे कोई इकदाम क्यों नहीं होता? इस पे इकदाम हम तो नहीं कर सकते, पर जिनके अंडर वो आते हैं आवाज़ तो उठा सकते हैं, आवाज़ उठा सकते हैं, पर जाहिर सी बात है हम अगर इन नेगेटिव चीज़ों के ऊपर हम थोड़ा नहीं जाते हैं, हम सिर्फ पॉजिटिव एक इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। जनाब जब तक नेगेटिव चीज़ें ख़त्म नहीं होंगी पॉजिटिव कैसे सामने आएगा? मतलब आप इनको बिल्कुल शह दे रहे हैं नेगेटिव नेगेटिव चीज़ों को हम पॉइंट आउट करके हम उस चीज़ के ऊपर हम किसी को नहीं कहते, हम अपनी तरफ से हर चीज़ को पॉजिटिव वे में लेके चलते हैं। अगर एक अवेयरनेस है लोग फिर भी उसको इनकार करते हैं नहीं मानते हैं, पर फिर भी हम उस चीज़ की अवेयरनेस ज़रूर देते हैं। हम ये नहीं कहते यार आप लोग नहीं मानते इसलिए हम अवेयरनेस दे रहे हैं, हम इनको पॉइंट आउट करके हम किसी को कभी का अवेयरनेस नहीं देते, हम बस यही अपनी तरफ से हम कोशिश करते हैं। हम एक मतलब एक होता है ना कि अगर किसी को पॉइंट आउट करें तो अच्छी बात नहीं है, अगर एक उंगली उनकी तरफ है तो बाकी उंगली तो मेरी तरफ है हाथ की, तो ज़्यादातर बेहतर यही होता है कि मैं अपने अंदर में अगर मुझे लगता है कि मेरी बातें उनको कन्वेंस नहीं कर पा रही तो मैं अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लाऊं, अपनी अवेयरनेस जो चीज़ें हैं और जो प्रोग्राम्स हैं उनको थोड़ा और मज़ीद इन्हेंस करने की ज़रूरत है, ताकि लोगों को तभी इन चीज़ों से थोड़ा सा समझ आएगी कि यार सोशल मीडिया और दूसरी चीज़ें हैं उनको थोड़ा सा इग्नोर करके आपको रियलिटी की तरफ भी आना है। अगर आपको वाकई ऐसा लगता है तो आप उनकी हायर अथॉरिटी से बात करें, अगर फिर भी कोई मसला है तो आप जब गूगल के ऊपर नेगेटिव चीज़ें सर्च करते हैं तो अच्छी चीज़ें भी आप सर्च कर ही सकते हैं। अच्छा मसला हमारे यहाँ सारा ये है कि हम लोग भाई पॉजिटिव चीज़ें तो सर्च ही नहीं करते ना। अब सोशल मीडिया में ये वो है कि आप जिस चीज़ पे क्लिक करते हो वैसी ही कैटेगरी के चीज़ें आपकी वीडियोस आपकी चीज़ें आती जाएंगी। अब हम लोग इतना कभी कोई पॉलिटिक्स पे अब मेरे सोशल मीडिया की कभी कभी तो मेरा दिल करता है मैं सारे फ्रेंड्स को अनफॉलो कर दूँ अनफ्रेंड कर दूँ। मतलब होता ये कि वो नेगेटिव चीज़ें वीडियो सर्च कर रहे होते उनके पास वैसे ही वीडियो आती हैं। अब आप अगर मेंटली रिलैक्स होने की वीडियो कोई सर्च कर रहे होते तो आपके पास वैसे ही वीडियोस आते, तो आपको वैसे ही वीडियो सोशल मीडिया कहते हैं ये आपका माइंड है ये आपका दिमाग है इतनी दिमाग है आप भी चोशी वीडियो बेचार तो ठीक है मैं पॉजिटिव वीडियो सर्च देखने होती सोशल मीडिया तो। और सोशल मीडिया इस्तेमाल बात खास कर समझदारी सर बिगड़े गोली चारों का तकरीबन मनी कराची या के पर्चा सजे फॉलोअर्स मनी बलोचा पर्चा के मनी फ्रेंड ज़्यादातर बलोचा शुमा मनी वती गए शुमा मना फॉलो करें शुमा मनी फ्रेंड है तो मैं शुमारा गेश्तर गुशा कि प्लीज़ अगर कोई वीडियो ही चाह रहे अगर कोई चीज़ें चाह रहे ये इस्लामी तौर पे भी बाज बलैन गुना ही कि शुमा बग़ैर तस्दीक के अच्छी ज़रा शेंक करें शुमा शेंक करें डाकस अंगा चारन थी आ डाकस शेंक करन थे सदकस चारन थी अंजो हज़ारानी तो कर होते और ये जहालत वजह मैं शर जहालत ही गुशा या चलो नादानी ही भी नादानी भी गुना तो गुना ही ना इशें ची बाजे कस नुकसान है तो का पैदा क्या नुकसान है तो कंचो अगर मनी फैमिली तो का जो कमाश है अवानिंदक नया ठीक है
اگر آئی ویڈیو بیچارے کسے ہیں ویڈیو پیج پہ یقین کرنا آ یقین کروں گا اگر من یقین نہ کرنا چاہیے کہ من ایک فیلڈ ہے تو کیا منی دماغ کم ہو ایک کہ میں یہ چیز تصدیق پکنا بولے شما سجی ماشاء اللہ پڑھا لکھا ہے اس میں سجی ایجوکیٹڈ ہے سجی وانند ہے کم از کم زیادہ پیسہ نہ روتے زیادہ زر نہ روتے ہمیں فری نیٹ تھے سارے ڈیٹا والے نا سرچ بکنے ریسرچ بکنے ریسرچ کرنا بہت ضروری ہے اور یہ صرف ہمارے ملک میں نہیں چلا آج کل تو پوری دنیا میں ہے نا یہ لوگوں کے اوپر ہے نا جتنے لوگ زیادہ مطلب یہ بتا رہے ہیں ہم کتنے نگیٹو ہیں نگیٹیوٹی اس لیے پھیل رہی ہے کیونکہ لوگ نگیٹو ہیں ہم ہو چکے ہیں بالکل کیونکہ ہمیں ماحول ایسا مل چکا ہے ویسے میں ایک بات پہ بہت حیران ہوں کہ ہم لوگ صبح شام رات یا تو کسی بات پہ لڑے ہوتے ہیں میں نے کہا نا کہ میں اگر یہ چیزیں یوز کر رہی ہوتی تو میں دیکھ رہی ہوں کہ بھائی ایک کمنٹ کے پیچھے چار کمنٹ ہیں ہر کسی کو ایک دوڑ ہوتی ہے کہ میری بات زیادہ سچ ہے وہ کہتا ہے کہ میری بات دونوں جھوٹے ہیں دونوں ہی دونوں کو ہی زیادہ علم نہیں ہے کہ وہ بول کیا رہے ہیں بس وہ اپنی بات کو منوانا چاہ رہے ہیں وہ اپنی بات کو منوانا چاہ رہے اس چکر میں نا ہماری پوری جو ہماری یوتھ ہے وہ بھی متاثر ہو چکی ہے ابھی فی الحال اگر ہم اپنی یوتھ کو دیکھیں تو پہلے ہمارے ابو تھے تو ابو کی جو جب ایک ایج آ گئی تو وہ بہت پازیٹیو مجھے میرے ابو بہت پازیٹیو تھے تو مطلب وہ ہر بات کو بہت ہی کمپیوٹرائز کر کے وہ دماغ سے نا میں کبھی کبھی کہتی ہوں دماغ ہے کمپیوٹر وہ پڑھتے تھے وہ ناولس پڑھتے وہ چیزیں پڑھتے تھے وہ ان کی ریسرچ ہوتی تھی اور صرف میرے ابو نہیں ہر کسی کی وہ میٹرک بھی کرتے تھے تو ان کی ایک اپنی ریسرچ ہوتی تھی اب آج کل کے لوگ جب کل ماں باپ بنیں گے اب میں حیران ہوں ان کی یوتھ پھر کیسی ہوگی جو ان سے تربیت لے کے آگے بڑھے گی اس لیے ہمیں ضرورت ہے کہ اپنی یوتھ کو تھوڑا سا تربیت کریں ہم وہ ویسے گھر میں ہوتی تو نہیں ہے تربیت زیادہ ہم زیادہ شارٹ کٹ کی طرف جاتے ہیں اسی چکر میں نقصان اٹھاتے ہیں کیونکہ ہم چیزیں پوری پڑھتے نہیں ہیں ہم صرف ایک چھوٹا سا آرٹیکل پڑھ لیتے ہیں ہم بولتے ہیں بس صحیح ہے جو بولا وہ صحیح ہے ہاں حالانکہ پیچھے پوری ریسرچ جو ہوتی ہے پورا ایک اس کی ڈسکرپشن ہوتی ہے پوری ڈیٹیل ہوتی ہے ہم وہ کبھی نہیں پڑھتے ہم صرف ایک اسٹارٹنگ کا پڑھ لیا اینڈ کا پڑھ لیا اور خود ہی جج کر لیتے ہیں کہ ہاں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے انسانوں کے اندر ایک بڑا مطلب بہت بڑا فلو یہ ہوتا ہے کہ بات کمیونیکیٹ کرتے ہوئے نا ایک کی چار کر دیتے ہیں مطلب جو ایکچوئل میسج ہوتا ہے یہ تو نفسیاتی پوری دنیا میں ہے وہ آپ نے ایک میں نے ایک چیز دیکھی کہ ایک لائن بنی ہوئی ہے بالکل ٹھیک ہے میرے خیال سے چائنیز وغیرہ انہوں نے ایک سوشل ایکسپیریمنٹ کیا تھا کہ ایک لائن بنی ہوئی ہے ایک کو وہ کچھ اور بول رہا ہوتا ہے وہ پھر وہاں پہ کوئی اور بہت بات نہیں ہوتے یہ ہماری ہے تو یہ تو انسانی نیچر ہے لیکن پھر بھی خیر احتیاط ضروری ہے کھانا بن رہا ہے ہمارا کھانا بلکہ کیا کباب سینڈوچ بن رہے بھائی آپ کو ویسے کھانے میں کیا پسند ہے کبھی بناتے ہیں گھر میں ویسے نہیں بناتے ہیں آپ لوگ بناتے ہیں یہ تو بڑی بات ہے کبھی ہم بھی یہ سوچتے ہیں کہ ہم کھانا بناتے ہیں ویسے زیادہ تر کھانے میں کیا پسند ہے آپ کو کھانے میں سب چلتا ہے ویسے خاص کر میں نے یہ چیزیں بلوچوں میں دیکھی ہے کیونکہ ہمارے میں کھانے میں یہ ہوتا ہے کہ تقریباً لوگوں میں تقریباً ہمارے گھروں میں ایک ڈش بنتا ہے ایک ہی سالن بنتا ہے اور ایک ہی سالن کو سارے گھر والے کھاتے ہیں اور شروع سے چلتا آ رہا ہے اور کسی کی کوئی فرمائش نہیں ہوتی جو بن رہا ہوتا ہے وہی کھانا ہوتا ہے تو تقریباً ہمارے میں جن سے بھی پوچھتے ہوتے تھے سب چلتا ہے تو مطلب آپ کے گھر میں بھی یہی ہے اصول ہاں ایسا ہی کبھی بار کچھ ہوتا ہے تو پھر اس حساب سے کر لیتے ہیں پھر خود ہی کرنا پڑتا ہے یا ریکویسٹ کر لیتے ہیں کہ بنا دیں کچھ کر نہیں سکتے نا آپشن نہیں ہوتا پھر زیادہ ایسے آج کل جو سب سے زیادہ بیماریاں پھیلے جنک فوڈ سے بھی بہت زیادہ پھیل رہی ہیں یہ تو ایک تو جو موبائل پہ ٹک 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 کر کے کھانا گھر تک پہنچتا ہے اس نے تو مطلب آپ کو تباہ کر دیا ہے مطلب کچھ بھی کھاتے رہتے ہو اگر ایسا ہے پیزا منگاتے ہیں لوگ تقریباً روز پیزا آتا ہے پہلے تھوڑی محنت کرنی پڑتی تھی پہلے تھوڑی محنت کرنی پڑتی جاتے تھے لے کے آتے تھے آدھا پہلی بندہ ہضم ہو جاتا تھا اور پھر اب بھائی بھائیوں کو محنتیں کرنی پڑتی تھی اباؤں کو محنتیں کرنی پڑتی خدا کے لیے پیزا ہٹ لے جاؤ یا کہیں بھی لے جاؤ یا کہیں بھی لے جاؤ برگر کھانا ہے آئس کریم کھانی ہے اب تو ہر چیز ایک موبائل کے ٹک پہ جب گھر میں پہنچتا ہے تو ہم لوگ بھی اس کا بھی ہم لوگ اتنا غلط فائدہ اتنے موٹے موٹے ہو گئے ہیں ٹھیک ہے لیزی ہو گئے لیزی تو ہو گئے لیکن اس جنک فوڈ سے جو ہماری صحت پہ صحت متاثر ہوئی ہے نا اس لیے شاید ہم آج کل ویسے ہمارے ایک بھائی نے ایک سوال پوچھا تھا اس پہ مجھے ایک بات یاد آ گئی انہوں نے پوچھا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں جو سڑکوں پہ بھکاری ہے تو جو لوگ ہیں ان کو کرونا کیوں نہیں ہوتا ان کی لاشیں کیوں نہیں سامنے آتی انہوں نے تو آپ کا جواب دے دیا بھائی کا لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں جب میں کالج میں تھی تو ایک چھوٹا سا اتنا سا بچہ تھا اتنا سا مجھے نہیں جو
वहाँ बाहर शहरों से आते हैं, बहुत छोटे छोटे शहरों से आते हैं और यहाँ पे आके अपनी रोजी चला रहे होते हैं और उनका कपड़ों जैसी झोपड़ी होती है उनके, उसी में रहते हैं। वो इतना इतना छोटा सा बच्चा था, उसके बस एक कपड़े वपड़े पहने नहीं होते, बहुत सर्दी थी, मतलब मैं कॉलेज में थी उस वक्त, बहुत सर्दी थी, मौसम बहुत सर्द था, लेकिन उस बच्चे के पैर पे इतनी सी कट लगी हुई थी, इतनी सी, और खून बह रहा था, खून लगातार बह रहा था। और वो बच्चा क्या कर रहा था, वो किसी ठेले वाले के पास वो कुछ मांग रहा था या कुछ ले रहा था, मुझे सही से याद नहीं है। और उस जहाँ से खून बह रहा था वो पैर पूरा गंदा था। अब मैं जब उस बच्चे को देखने लगी, मेरे दिमाग में क्या आया, अगर ये हमारा बच्चा होता अब इसको झटके लगते, अब ये बुखार होता इसको, अब ये बेहोश हो जाता, अब इसको हॉस्पिटल पहुंचा देते हम लोग, हम लोग क्या मतलब टाइटनेस की इंजेक्शन होती है वो लगा देते, हम लोग कितनी सेफ्टी करते हैं। मगर वो बच्चा अब जाके घर में जाके आराम से किसी मट्टी पे सो जाएगा, इसी खून की जो ये लकीर बनी हुई है इसी चीज़ पे वो कुदरती वो बस हल हो जाएगा, ये जरासीम ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि उनके माँ बाप भी जानते हैं भाई इनको कुछ होने वाला है नहीं, क्योंकि ये ऐसे ही ज़िंदगी गुजारते हैं। तो हम इंसानों में एक चीज़ है कि जितना इम्यूनिटी सिस्टम क्या है हमारी कम हो चुकी है, क्योंकि हमने ज़्यादातर अपने आप को लेज़ी करके ना वॉक करते हैं, ना एक्सरसाइज करते हैं, घर में बैठे रहते हैं, खाते पीते रहते हैं, भाई ये मंगा लिया, ये जंक फूड मंगा लिया, सेहत का तो हमने बस तबाह बर्बाद कर दिया अपनी सेहत को। लेकिन फिर भी हम लोगों को तो छोटा सा बुखार भी हो तो हम लोग को ख़तरा होता है कि कोई बड़ी बीमारी ना हो, लेकिन वो बच्चे उनको ना बुखार होता है ना उनको, क्योंकि उनका उनकी इम्यूनिटी सिस्टम इतनी ज़्यादा है, कुव्वत मुदाफियत इतनी ज़्यादा है, उनको कोई बीमारी वैसे भी नहीं लगती। अच्छा हिफ्ज़ा सब कबाब, 10 लोग नहीं यहाँ पे खाने वाले, कंट्रोल करो, मैं बातें कर रही हूँ, ये कबाब बना रही, सैंडविच तक पहुँच जाएगा मेरी माँ। हाँ वैसे पहले यहाँ पे रमज़ान के महीने में मैं जब प्रोग्राम करती थी यहाँ पे, तो मैं कुकिंग प्रोग्राम करती थी ना, कुकिंग में मैं थोड़ी सी वीक हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं काफ़ी कुछ सीख गई, मतलब मेरे हाथ थोड़े से ट्रेन हो गए। तो अब मैं आई हूँ तो ये खुद बनाती है, बस मैं बैठी मैं खड़ी होती हूँ, बातें करती हूँ, ये बना रही होती आराम से, पहले ही बनाती थी, कायनात की बस हेल्प करती थी, बस हेल्प करती थी ना, मैं आपकी हेल्प कर रही हूँ। सर कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है, यहाँ बनाती फिर घर पर जाके एक्सपेरिमेंट करती हूँ। वैसे मैंने एक सवाल आपसे पूछा, उसका जवाब आपने अभी तक नहीं दिया मुझे, शायद हम लोग इतना कॉलर्स में और सवालों में मसरूफ हो गए थे। मैंने ये पूछा था कि जैसे किसी को अगर कोई बीमारी हो, जैसे कोरोना हो, उसके तो सिम्टम्स हैं, और लेकिन हाँ जैसे कि हिफ्ज़ा ने पहले कहा जब हम ब्रेक में थे कि कुछ लोग टेस्ट करवाते हैं, एक बार तो पॉजिटिव आता है फिर नेगेटिव आ जाता है, मतलब दो टेस्ट करवाने पर एक नेगेटिव आता है फिर पॉजिटिव आता है, और एक तो ये क्या इसका प्रॉपर टेस्ट नहीं हो पा रहा, दूसरी बात ये कि अगर एक मिनट सिम्टम्स नहीं है अब ये ज़ुकाम या खांसी, तो कैसे पता चलेगा कि ये सही है या गलत है, इसको कोरोना है भी या नहीं? हम दोनों डॉक्टर तो इसमें खैर नहीं है, पर लेकिन फिर भी ना आप लोग इसी फील्ड से वाबस्तगी है आपकी, इसके ऊपर हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि इम्यूनिटी जिसकी स्ट्रांग होती है ऐसी बात उसको बीमारी और सिम्टम्स शो नहीं होते, पर जिनको सिम्टम्स शो होते हैं अब उसके भी लेवल्स हैं, कोई ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशंस में होता है जिसको ऑक्सीजन भी लगती है, किसी को ऑक्सीजन नहीं भी लगती, वैसे ही नॉर्मल एक सांस लेने प्रॉब्लम होती है, और एक नॉर्मल इंसान होता है कि वो बाहर घूम रहा है पर उसको फिर भी सिम्टम्स नहीं है, पर उसको वायरस ज़रूर कैरी करे घूम रहा है, वायरस अपने साथ कैरी करे घूम रहा है पर उसको इफेक्ट नहीं कर रहा, एक्टिव नहीं है, एक्टिव नहीं है, उसकी बॉडी पर हार्मफुल नहीं है। अब वो टेस्ट कराएगा हो सकता है उसको पॉजिटिव आए, मेजॉरिटी टाइम पॉजिटिव आता है। और ये जो टेस्टों का ये जो गड़बड़ चल रही है यहाँ पे भी तो लोग आके थोड़ा सा सोचने लगते हैं। अब इसके ऊपर ये भी कह सकते हैं जो किट्स हैं वो भी हो सकता है कि सही ना भी हो, 100% परफेक्ट ना। इसके अलावा अभी के दौर में किसी को अगर छोटा सा बुखार भी है भाई क्वारंटाइन कर लो खुद को, घर में बैठ जाओ, इतना मजा आता है घर में, मैं क्वारंटाइन हो चुकी हूँ आराम से, मतलब मुझे छोटा सा बुखार था मैंने कहा बस पता नहीं कोरोना वोरोना ना आ जाए, मैं कोई 15 दिन अपने कमरे में मैंने बहुत अच्छे से मजे से दिन गुजारे, टीवी देखे, अब घर वालों को सबूत तो मिल चुका है ना कि भाई बिंदा बीमार है, आराम से बैठ जाओ, सो जाओ, उठो और आपका खाना आपके सामने आ रहा है। वैसे तो हम लड़कियां बर्तन धो धो के थक जाती हैं, मतलब इतने बर्तन घिस घिस के, कभी कपड़े धो रहे, आराम से बैठो घर में, अम्मा तो कुछ करवाएगी नहीं ना डर के मारे कि बच्ची बीमार है। तो जब ये बीमारी हो छोटी सी भी तो बोल दो कि मैं क्वारंटाइन कर रही हूँ खुद को,
मेरी भतीजी ने खुद को किया था, जब तक उसके टेस्ट नहीं हुए थे वो क्वारंटाइन हुई थी और बहुत छोटी है वो एज की, लेकिन ये समझ उसमें थी। अच्छा, जैसे आप लोग अभी रेडी कर रहे हैं 24 अक्टूबर को जी वर्ल्ड पोलियो डे में, तो इसमें जो कोरोना है ये तो है, अब ये तो आप भी मानते हैं ना, तो क्या एहतियात कर रहे हैं? ये रैली है तो इसमें क्या सेफ्टी है लोगों की? इसमें जैसे मास्क सबसे एक है कि जो मास्क पहन के आएगा हम उसी को जाहिर सी बात इन चीज़ों में हम अलाउ करेंगे और उनको प्रायोरिटी देंगे। जिनका मास्क नहीं होंगे या भूल गए होंगे तो हम उनको मास्क भी प्रोवाइड करेंगे कि काइंडली आप प्लीज़ मास्क लाजमी पहने, और सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल किया जाएगा कि ज़्यादा लोग मिल के इस चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर, थोड़ा सा फासला कर लें क्योंकि ह्यूमन टच से तो खैर इतनी प्रॉब्लम नहीं, पर ये कोई खांस रहा है और खांसने के बाद हाथ किसी से मिला ले, और हैंड शेकिंग से भी हमने थोड़ा सा अवॉइड करना है इन चीज़ों के ऊपर, तो इस चीज़ को हमने थोड़ा सा प्लान किया हुआ है कि थोड़ा सा सोशल डिस्टेंसिंग का हमने ख्याल रखा। लेकिन चलती हुई रैली में अगर आप कैसे इस चीज़ को आप गौर करेंगे, सोशल डिस्टेंस है भी, यानी अक्सर लोग भूल जाते हैं, हमारा तो काम है उनको अवेयर करना, अवेयरनेस पास करना, वही बात आ जाती है। हमारे साथ पूरी टीम होगी जो लोगों को थोड़ा सा डिस्टेंस करने के लिए गाइड कर रही होगी, भाई थोड़ा सा फासला आप कर लें, क्योंकि जाहिर सी बात है हम साथ साथ वॉक में भी होंगे और इस चीज़ का भी ख्याल कर रहे होंगे कि अगर कोई दो लोग आपस में मिल के जाए तो उनको ये कहेंगे थोड़ा सा फासला कर लें। और वैसे फासला घर में भी होना चाहिए, अगर कोई बंदा बाहर से आए तो वो बाहर से आते ही अपने हाथ, क्योंकि अभी फिर से कोई ख़तरा फैल गया है इस चीज़ का, और खुदा के लिए इसको मजाक या इसको झूठ ना समझें, चलो झूठ भी समझ लें लेकिन एहतियाती तदाबीर करना किस, ये तो अच्छी बात है। आप बाहर से आ रहे हैं, आपके हाथ सैनिटाइज हो रहे हैं, आप हाथ धो रहे हैं, आप मास्क पहन रहे हैं, मास्क पहनना मतलब आपका चेहरा धूप से बच जाता है, जरासीम से बच जाता है, जम्स नहीं लगते, दाने नहीं होते, भाई चेहरा फ्रेश होने लगता है जब हम मास्क पहनते हैं ना, तो मतलब कितना अच्छा चेहरा निकलता है आप जब पर्दा करते हो, तो पर्दा तो वैसे भी है, आजकल मर्द भी कर लेते हैं कोई बात नहीं, तो ये मास्क पहने, सैनिटाइज करें, और सैनिटाइज से आपके हाथ और ज़्यादा क्लीन हो जाते हैं, जब हाथ क्लीन हो जाते हैं तो आप हाथ की अपनी एक रंगत होती है, अपनी एक खूबसूरती होती है, फ्रेशनेस होती है, वो भी आपको आपके हाथ प्यारे हो जाते हैं, तो ये चीज़ें तो आप वैसे भी करें ना, मतलब इस तरह ब्यूटी टिप्स भी है एक तरीके की, मतलब ब्यूटी टिप्स समझ के कर लें, लेकिन एहतियात ज़रूर करें। और जैसे कि हमने पोलियो का कहा था कि अगर आप मानते भी नहीं हैं, अगर आप समझते हैं कि अब जो बातें होती हैं सोशल मीडिया में आप देखते हैं, दिल मान लेता है उन बातों को, तस्दीक नहीं की जाती क्योंकि इतनी इल्म नहीं है आप में, लेकिन फिर भी सेफ्टी मस्ट है। प्रोग्राम यहाँ पे इख्तिताम को पहुँच चुका है, आज मैंने पूरा प्रोग्राम बस आपके लिए किया था। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका, आप आए और आपने एक अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हमें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू जी। गोली चारुकान प्रोग्राम खलास भी था, कबाब में बनता सैंडविच मैं तैयार हाँ, हिफ्जय बनाए था मना महल का बलोचारा नहीं विदेता इजाज़त वती खैर रखने वती मात पिता नहीं खैर रखने मच्छी मरागिश सरा अमल बिकने जी हिफ्जा मैंने हिफ्जा शकील और मच्छी मनसक बाज सैंडविच बनाए था अल्लाह में अल्लाह में